दिल्ली मेट्रोपॉलिटन पुलिस के स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप और प्रधान नगर थाने की पुलिस ने संयुक्त अभियान चलाकर 5 लाख रुपए के कप सिरप बरामद किए और इस मामले में 2 लोगों को गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार किए गए लोगों में दुलाल चौधरी और दिलीप दास शामिल है। गिरफ्तार किए गए दोनों ही व्यक्ति उत्तर दिनाजपुर जिले के इस्लामपुर के रहने वाले बताए गए। मिली जानकारी के मुताबिक बीती रात गुप्त सूत्रों से सूचना मिलने के बाद एसओजी और प्रधान नगर थाने की पुलिस ने सिलीगुड़ी के सर्किट हाउस से सटे इलाके में छापेमारी की। पुलिस ने वहां बिजली विभाग का बोर्ड लगे हुए एक 4 पहिया वाहन को जब्त किया और इसके बाद पुलिस ने वाहन की तलाशी ली। तलाशी के क्रम में भारी मात्रा में प्रतिबंधित कप सिरप बरामद हुआ, जिसकी अनुमानित बाजारी कीमत 5 लाख रुपए बताई गई। आज गिरफ्तार दोनों व्यक्तियों को सिलीगुड़ी कोर्ट ले जाया गया। यह प्रतिबंधित कप सिरप कहां से लाया गया था और इसकी तस्करी कहां की जा रही थी, इसकी जांच में पुलिस प्रशासन जुट गई है।